खबर अब झांसी से, जहां पुलिस ने 17 जुआरियों को गिरफ्तार कर लिया है। जुआरियों से 7 लाख रुपए नगद बरामद किए गए हैं। जुआ खिलाने का मास्टरमाइंड फरार बताया जा रहा है और मास्टरमाइंड की तलाश में पुलिस जुट गई है। सिपरी बाजार थाना क्षेत्र का ये मामला बताया जा रहा है। तो झांसी से खबर, जहां पुलिस ने 17 जुआरियों को गिरफ्तार किया है। जुआरियों से 7 लाख रुपए नगद बरामद किए हैं और जुआ खिलाने का मास्टरमाइंड फरार बताया जा रहा है। मास्टरमाइंड की तलाश में पुलिस जुट गई है। सिपरी बाजार थाना क्षेत्र का ये मामला बताया जा रहा है। तो वहीं यूपी में शीतलहर का कहर जारी है। प्रदेश के 35 से अधिक जिलों के लिए अलर्ट भी है। शीतलहर के साथ साथ कोहरे को भी लेकर अलर्ट जारी किया गया है और 24 से 48 घंटों तक कोहरे और शीतलहर का डबल अटैक देखने को मिलेगा। नोएडा, गाजियाबाद में कोहरे को लेकर अलर्ट है। लखनऊ, कानपुर, वाराणसी, प्रयागराज, बरेली में भी अलर्ट है। तो वहीं अमेठी, अयोध्या, आगरा, फिरोजाबाद, सहारनपुर, बरेली से कई जिलों में कड़ाके की ठंड को देखते हुए अलर्ट जारी किया गया है। तो 35 से अधिक जिलों के लिए अलर्ट जारी किया गया है। शीतलहर के साथ साथ कोहरे की बीमार लोगों को झेलनी पड़ रही है। तो प्रदेश के 35 से अधिक जिलों में अलर्ट है। शीतलहर के साथ साथ कोहरे को भी लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है। बता दें कि कड़ाके की ठंड पड़ रही है और पूरा दिल्ली एनसीआर समेत उत्तर भारत इस वक्त ठंड की चपेट में है। और अल्मोड़ा में गुलदार का आतंक देखने को मिल रहा है। गुलदार की वजह से दहशत का माहौल बना हुआ है। शाम होते ही लोग घरों के अंदर कैद होने को मजबूर हो रहे हैं। लोगों ने वन विभाग से पिंजरा लगाने की मांग की है और साथ ही संवेदनशील इलाकों में गश्त, ट्रैप कैमरे और निगरानी बढ़ाने की मांग की है। तो वन विभाग से एक्शन लेने की मांग कर रहे हैं लोग। गुलदार का आतंक देखने को मिला, जिसकी वजह से लोगों में डर का माहौल बना हुआ है। वन विभाग से एक्शन लेने की मांग लोग कर रहे हैं। तो वन विभाग से एक्शन लेने की मांग यहां पर लोगों की ओर से की जा रही। गुलदार का आतंक और डर का माहौल, तस्वीरें आप देखिए। कहीं सड़क पर आपको रिहायशी इलाकों में, मार्केट के बीच में, घरों के सामने से गुजरते गुलदार आपको नजर आएंगे। तो कहीं घरों की छत पर गुलदार आराम फरमा रहे हैं, जिसकी वजह से लोगों में दहशत का माहौल है। आप देखिए घरों की छत पर जहां 2 गुलदार बैठे हैं और ये देखिए बिल्कुल घरों के बाहर से गुलदार यहां से चहलकदमी करता हुआ निकल रहा है। और बात करेंगे लक्सर से अगली खबर की। लक्सर में जहां पर कोहरे का कहर जारी है। कोहरे की वजह से विजिबिलिटी यहां पर भी 0 है और कोहरे की वजह से लोगों की परेशानी बढ़ चुकी है। गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक लग गई है। लक्सर में जहां कोहरे का कहर है और कोहरे की वजह से विजिबिलिटी यहां पर 0 है। तो कोहरे की वजह से लोगों की परेशानी बढ़ रही है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक लग चुकी है। तस्वीरें आप एक बार देख लीजिए लक्सर में, जहां पर कोहरे का कहर जारी है। तो कोहरे की वजह से यहां पर विजिबिलिटी 0 और साथ ही आपको ये भी जानकारी दे दें कि लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। गाड़ियों की रफ्तार पर ब्रेक लग चुकी है। और बड़ी खबर मिर्जापुर से सामने आ रही है, जहां कोडीन कप सिरप मामले से जुड़ी हुई है बड़ी जानकारी। मामले में चौथा आरोपी गिरफ्तार हो चुका है। 25,000 का इनामी कृष्ण यादव पुलिस की गिरफ्त में है। 3 खातों से 15 करोड़ का टर्नओवर हुआ था। बिना फर्म चालू किए ही ट्रांजैक्शंस होते जा रहे थे। आरोपी ने 5 फर्म से कागजों पर सप्लाई किया था। 4,50,000 कप सिरप की कागजों पर सप्लाई की गई थी। तो देखिए अब इस मामले में चौथा व्यक्ति गिरफ्तार हो चुका है। चौथे आरोपी की गिरफ्तारी हो गई है। 25,000 का इनामी जिसका नाम चौथा व्यक्ति गिरफ्तार हो चुका है। चौथे आरोपी की गिरफ्तारी हो गई है। 25,000 का इनामी जिसका नाम कृष्ण यादव है, वो पुलिस की गिरफ्त में है। दरअसल 3 खातों से 15 करोड़ का टर्नओवर किया गया और बिना फर्म चालू किए ही ट्रांजैक्शंस किए जाते थे। वहीं झांसी मेडिकल कॉलेज से इलाज में लापरवाही का गंभीर मामला सामने आया है, जहां प्रसव के करीब 26 घंटे बाद एक प्रसूता की मौत हो गई। घटना के बाद परिजनों ने डॉक्टर्स पर और अस्पताल प्रशासन पर गंभीर आरोप लगाए हैं। मऊरानी इलाके के रहने वाले प्रवीण की पत्नी कल्पना ने शुक्रवार दोपहर मेडिकल कॉलेज में सामान्य प्रसव के जरिए एक बेटे को जन्म दिया था। बेटे के जन्म में परिवार में खुशी का माहौल था, लेकिन कुछ ही घंटों बाद कल्पना की तबीयत अचानक बिगड़ने लगी। परिजनों का आरोप है कि इलाज के दौरान 6 यूनिट खून चढ़ाया गया और 77 से 80 हजार रुपए तक की महंगी दवाइयां बाजार से मंगवाई गई थी। इसके बावजूद समय पर इलाज नहीं मिला, जिससे उसकी मौत हो गई। 6 बोतल के चढ़ चुका है, 2 बोतल मेरी जमा भी है अभी। अच्छा, कुछ दवाइयाँ भी मंगाई थी? हाँ। कितने की दवाइयाँ? 70-80 हजार रुपए का इलाज हुआ है। फिर क्या हुआ? फिर 28 तारीख को
डेड हो गई है कम से कम वही 1 बजे के लगभग। क्या मानते हैं आप इसकी कोई लापरवाही डॉक्टर लोगों की है सर। और बड़ी खबर मिर्जापुर से सामने आ रही है, जहां कोडीन कप सिरप मामले से जुड़ी हुई है बड़ी जानकारी। मामले में चौथा आरोपी गिरफ्तार हो चुका है। 25,000 का इनामी कृष्ण यादव पुलिस की गिरफ्त में है। 3 खातों से 15 करोड़ का टर्नओवर हुआ था। बिना फर्म चालू किए ही ट्रांजैक्शंस होते जा रहे थे। आरोपी ने 5 फर्म से कागजों पर सप्लाई किया था। 4,50,000 कप सिरप की कागजों पर सप्लाई की गई थी। तो देखिए, अब इस मामले में चौथा व्यक्ति गिरफ्तार हो चुका है। चौथे आरोपी की गिरफ्तारी हो गई है। 25,000 का इनामी जिसका नाम चौथा व्यक्ति गिरफ्तार हो चुका है। चौथे आरोपी की गिरफ्तारी हो गई है। 25,000 का इनामी जिसका नाम कृष्ण यादव है, वो पुलिस की गिरफ्त में है। दरअसल 3 खातों से 15 करोड़ का टर्नओवर किया गया और बिना फर्म चालू किए ही ट्रांजैक्शंस किए जाते थे। और बदायूं से बड़ी खबर आपको बता दें, जहां कुत्ते के काटने से भैंस की मौत से इलाके में दहशत है। दावत में भैंस के दूध से बना रायता पीने से लोगों में हड़कंप मचा है। 200 से ज्यादा ग्रामीणों ने एंटी रेबीज वैक्सीन लगवाया है। 13वीं की दावत में दूध दही का इस्तेमाल हुआ था। तो बदायूं से हैरान करने वाला मामला, कुत्ते के काटने से एक भैंस की मौत हो गई, जिससे इलाके में दहशत है। दरअसल दावत में भैंस के दूध से बना रायता पीने से लोगों में हड़कंप मचा है और 200 से ज्यादा ग्रामीणों ने एंटी रेबीज का वैक्सीन लगवाया है। 13वीं की दावत में दरअसल दूध दही का इस्तेमाल हुआ था और जैसे ही भैंस की मौत की खबर फैली, लोगों में दहशत फैल गई। लोग एंटी रेबीज इंजेक्शन लगवाने के लिए नजदीकी अस्पताल पहुंचने लगे। ओमवीर जुड़ चुके हैं ज्यादा जानकारी के लिए। ओमवीर, क्या अपडेट है इस पूरी खबर को लेकर? जी, बताना चाहूंगा, जनपद बदायूं के उझानी क्षेत्र के पिपल पुख्ता गांव का ये पूरा मामला है, जहां प्रमोद साहू हैं, उसी गांव के रहने वाले। उनकी भैंस को कुत्ते ने काट लिया था और आरोप है कि कुछ समय के बाद गांव में 13वीं की दावत थी, तो उसमें उन्होंने अपनी भैंस का दूध दही दे दिया था, जिससे रायता बना था। और रायता बनने के बाद करीब 1,000 से अधिक लोगों ने दावत खाई। उसके अगले दिन भैंस की मौत हो गई। ग्रामीणों का कहना है कि अजीब तरीके से वो हरकत कर रही थी। रेबीज होने की आशंका है ग्रामीणों को। हालांकि उसका पोस्टमार्टम नहीं कराया गया था और भैंस को दफन कर दिया गया। जिस कुत्ते ने काटा था, गांव वालों का कहना है कि वो पागल कुत्ता था और उस कुत्ते की भी मौत हो गई है, जिसके बाद गांव में दहशत फैल गई। और इसके बाद में गांव से करीब 200 से अधिक लोग सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र उझानी पहुंचे, जहां उन्होंने एंटी रेबीज की डोज लगवाई। इंजेक्शन लगवाने के बाद हालांकि राहत की सांस ली। इस पूरे मामले में चिकित्सा अधीक्षक डॉक्टर सर्वेश कुमार का कहना है कि जो भैंस का दूध इस्तेमाल किया गया था, उसमें रेबीज की आशंका नहीं है, क्योंकि जब दही जमाया गया होगा तो उससे पहले दूध गर्म किया गया था। हालांकि अन्य जो लोग रिश्तेदार वगैरह वहां आए थे, उन सभी में दहशत का माहौल देखने को मिल रहा है। जी, शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए। और चलिए बड़ी खबर आपको बता दें, जहां यूपी में एसआईआर का काम पूरा हो चुका है। 2,89,00,000 वोटरों के नाम कटे हैं। सबसे अधिक राजधानी लखनऊ में वोट कटे हैं। बता दें कि 12 लाख से ज्यादा वोट कटे हैं राजधानी लखनऊ में। दूसरे नंबर पर प्रयागराज है और तीसरे नंबर पर कानपुर है। प्रयागराज में 11,56,339 वोट कटे हैं, जबकि कानपुर की बात करें तो 9 लाख से ज्यादा वोट यहां पर कटे हैं। तो एसआईआर का काम यूपी में पूरा हो चुका है और इस दौरान 2,89,00,000 लोगों के वोट कटे हैं। सबसे ज्यादा राजधानी लखनऊ में, तो वहीं प्रयागराज में, फिर कानपुर में। प्रयागराज में की बात करें तो 11.5 लाख से ज्यादा वोटरों के नाम कटे हैं। कानपुर में 9 लाख से ज्यादा वोट कटे हैं। आगरा में 8,36,965 वोट कटे हैं। गाजियाबाद में 8,18,325, वाराणसी में 5,73,217 वोट कटे हैं। जबकि गोरखपुर की अगर बात करें तो गोरखपुर में 6,45,634 वोट कटे हैं। गौतम बुद्ध नगर की बात करें तो 4,47,479 वोट कटे हैं। एसआईआर में बड़ी संख्या में लोगों के नाम कटे हैं। गाजीपुर में एसआईआर के बाद बड़ा बदलाव देखने को मिल रहा है। 29 लाख से घटकर 25 लाख वहां पर मतदाता हो चुके हैं। तो उत्तर प्रदेश में एसआईआर की प्रक्रिया पूरी हो चुकी है और इस प्रक्रिया में 2,89,00,000 वोटरों के नाम कटे हैं। ड्राफ्ट लिस्ट 31 दिसंबर को हालांकि जारी की जाएगी। इसमें सबसे पहले सभी जिलों का स्टेटस सामने आ चुका है। जिलेवार रिपोर्ट की अगर यहां पर बात करें तो इस प्रक्रिया में बड़े शहर फिसड्डी साबित हुए हैं। इसमें प्रदेश की राजधानी लखनऊ का नाम सबसे ऊपर है। 12 लाख से ज्यादा राजधानी लखनऊ में अकेले वोट कटे हैं और इस मामले में प्रयागराज दूसरे नंबर पर है। यहां 11,56,339 वोट कटे हैं। तो कहां कितने वोट कटे हैं वो आपको बता रहे हैं। सबसे पहले नंबर पर राजधानी है, उसके बाद प्रयागराज है, जहां पर 11.5 लाख से ज्यादा वोट कटे हैं। कानपुर में 9 लाख से ज्यादा वोट कटे हैं।
आगरा की बात कर ले तो ताज नगरी में 8,36,000 से ज्यादा वोट कटे हैं। पश्चिमी यूपी की बात करें तो गाजियाबाद में 8,18,000 से ज्यादा वोट कटे हैं। वहीं बरेली की बात करें तो 7,14,000 से ज्यादा वोट कटे हैं। मेरठ की बात करें तो 6,65,000 से ज्यादा यहां पर वोट कटे हैं। तो वहीं जौनपुर की बात करें तो 5,89,000 से ज्यादा वोट कटे हैं। वाराणसी में भी 5 लाख से ज्यादा वोट कटे हैं। यानी कुल मिलाकर अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो SIR की प्रक्रिया में 2,89,00,000 से। और अयोध्या एक बार फिर दिव्यता और भव्यता की साक्षी बन रही है। मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा की दूसरी वर्षगांठ और प्रतिष्ठा द्वादशी कार्यक्रम को लेकर वैदिक अनुष्ठान चल रहा है। यज्ञशाला में विधिवत पूजा अर्चना के साथ धार्मिक अनुष्ठान हुए। शाम के समय भक्तों के लिए विशेष दर्शन की व्यवस्था की गई है। 31 दिसंबर को प्रतिष्ठा द्वादशी के मुख्य आयोजन में देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह मुख्य यजमान के रूप में शामिल होंगे। साथ ही CM योगी आदित्यनाथ भी शामिल होंगे। नए साल के साथ मंदिर उत्सव को देखते हुए बड़ी संख्या में श्रद्धालु रामनगरी पहुंच रहे हैं। निश्चित रूप से संपूर्ण हिंदू जनमानस के लिए एक अयोध्या जो है सुंदर मार्ग प्रशस्त करने का काम किया। पूर्व में यही लोग जो थे वह कहीं अन्यत्र कुल्लू मनाली इत्यादि जाकर के दर्शन करते थे और पिकनिक स्थल पर जाकर के विशेष अपना समय बर्बाद करते थे। आज वही अयोध्या है जो लोग अयोध्या के लिए उन्मुख हो चुके हैं। अयोध्या आते हैं, भगवान रामलला का दर्शन करते हैं और यहाँ विभिन्न कुंडों का दर्शन करते हैं। हनुमान जी महाराज को लड्डू चढ़ा करके जीवन को धन्य करते हैं। मैं उनके लिए मंगल कामना। बहुत दिनों से मन में अभिलाषा थी कि इनके दर्शन करूं। बहुत सारी परेशानियां, समस्याओं को झेलते हुए ये दिन हम लोग को मिला कि हमारे राम लला जो हैं अपने यथा स्थान पर विराजित हो गए हैं, विराजमान हो गए हैं और हम लोगों को ये मौका मिल रहा है कि हम सभी उनका दर्शन करने के लिए आए हैं। और ये भी बहुत पावन समय में जब हम नए वर्ष की शुरुआत करने वाले हैं और नव वर्ष के आगमन से पहले ही हम यहाँ आकर और अपने को बहुत ही सौभाग्यशाली समझ रहे हैं कि नव वर्ष के शुरुआत में हम श्री राम लला से के दर्शन से शुरुआत कर रहे हैं। देखिए, आगामी नए वर्ष को और इस समय पर जो सर्दियों की छुट्टियां चल रही हैं उसके दृष्टिगत श्रद्धालुओं की संख्या धीरे धीरे बढ़ रही है और 31 तारीख को और 1 तारीख को यहाँ पर भारी संख्या में श्रद्धालुओं का आवागमन एक्सपेक्टेड है। इसको दृष्टिगत रखते हुए पहले से ही योजना बनाई गई है। हमारे जो ट्रैफिक का प्लान है SP ट्रैफिक सब द्वारा, SP सिटी, CO अयोध्या, CO येलो जोन और वहाँ के जितने भी अधिकारी हैं उनको प्लान करने के लिए बताया गया है। उनके द्वारा जो फोर्स की रिक्वायरमेंट है वो ऑलरेडी डिमांड कर ली गई है। जो श्रद्धालुओं की गाड़ियों की पार्किंग है और जो इंटरनल ट्रैफिक सर्कुलेशन है उसको भी तैयार किया जा रहा है। और दिल्ली में लगातार बढ़ते प्रदूषण ने लोगों की परेशानी बढ़ा दी है। इंडिया गेट पर सुबह 10 बजे तक धुंध और स्मॉग की मोटी परत छाई रही। बढ़ता प्रदूषण गंभीर बीमारियों से जूझ रहे लोगों को अपनी चपेट में लेता नजर आ रहा है। सांस के मरीजों, बुजुर्गों और बच्चों को सबसे ज्यादा दिक्कत हो रही है। हालात को देखते हुए दिल्ली सरकार की ओर से कई कदम उठाए जा रहे हैं। सड़कों पर पानी का छिड़काव किया जा रहा है और वाहनों पर पाबंदियां भी लगाई गई है। दिल्ली में बढ़ता हुआ प्रदूषण लोगों के लिए मुसीबत बना हुआ है। लोगों को सांस लेने में काफ़ी दुश्वारियां हैं। वहीं जो लोग सुबह के वक्त इंडिया गेट पर टहलने के लिए आते हैं, जब उनसे बातचीत करने की कोशिश की तो उनका साफ तौर पे कहना था कि उनके परिवार के अगर 4 सदस्य हैं तो उसमें से 3 प्रदूषण की चपेट में हैं। यानी उनके गले में खराश, सर में दर्द, आँखों से पानी आना, बुखार, नज़ला, जुकाम जैसी समस्याएं हर परिवार के 4 सदस्यों में से 3 के अंदर देखने को मिल रही हैं, जिनका डॉक्टरों के पास उपचार चल रहा है। फिलहाल 10 बज चुके हैं। 10 बजे की जो तस्वीर है वो भी अपने आप में ये दर्शा रही है, क्योंकि अभी धूप भी निकल चुकी है। और वहीं AQI की अगर बात की जाए तो AQI का स्तर 331 फिलहाल दर्शा रहा है। हालांकि सुबह की तस्वीर में और अब 4 घंटे की बाद की तस्वीर में कुछ ज़्यादा खासा असर नज़र नहीं आ पा रहा है। ठीक मेरे सामने राष्ट्रपति भवन है। राष्ट्रपति भवन की अगर बात की जाए तो तस्वीर पूरी तरह से सफ़ेद कलर की चादर में पूरी तरह से लिप्त है। वहीं अगर बात की जाए इंडिया गेट की तो लगभग 100 मीटर की दूरी पर इंडिया गेट है
और आप तस्वीर के अंदर देख सकते हैं कि इंडिया गेट जो है वो भी आपको पूरी तरह से धुंधला नज़र आ रहा होगा, क्योंकि इंडिया गेट जिस जगह पर हम खड़े हैं यहाँ की अगर AQI की बात की जाए तो 331 है। लगातार लोग काफ़ी बड़े पैमाने पर बीमार पड़ते हुए नज़र आ रहे हैं। ज़्यादातर वायरल जैसी समस्याएं लोगों के अंदर देखने को मिल रही हैं। वीडियो जर्नलिस्ट के साथ से ये दो असली Download our News Nation app